इस रहस्यमयी आवाज को आपने भी कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा, लेकिन ये आवाज आती कैसे है? तो इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना अगर वीडियो पसंद आए तो। इस आवाज को टिनाइटस बोलते हैं। भी हमारे कान में कोई आवाज आता है तो हमारा ईयर ड्रम हमारे ब्रेन को इलेक्ट्रिक सिग्नल्स में उसे भेजता है, और इसमें कोयल नहीं कोक्लिया का बहुत बड़ा हाथ होता है। इसमें प्रेजेंट हेयर सेल्स हमारी वॉइस को इलेक्ट्रिक सिग्नल्स में कन्वर्ट करते हैं, और जब हम ज्यादा देर तक लाउड नॉइज को सुनते हैं तो ये हेयर सेल्स डैमेज हो जाते हैं और अच्छे से वर्क नहीं करते, और हमारा ब्रेन सिग्नल्स को आइडेंटिफाई नहीं कर पाता, जिसके बाद